तो फ्रेंड्स आसी जाइए बहुत बढ़िया मजेदार आउ हट हट रिंगटोन। तो फ्रेंड्स आज वीडियो आप केवल रिंगटोन्स विषय ही जानते। तो फ्रेंड्स ये आपको कौन आप्लिकेसन डाउनलोड करने को पड़ो ना, केवल मो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दीजिए फ्रेंड्स। से लिंक रे क्लिक करते क्लिक कला आप डायरेक्ट क्रोम ब्राउजर को ही आसीजे। तो क्रोम ब्राउजर को आसी सारा फ्रेंड्स आपको सामने यही किसी इंटरफेस ओपन हम इठार जहाँकि आपको बहुत बढ़िया बढ़िया रिंगटोन्स मिल जाव। तो देखिए फ्रेंड्स देखो ये जहाँकि बहुत बढ़िया बढ़िया रिंगटोन अच्छी। तो जिते तलकू तलकू जी फ्रेंड्स आहरी बहुत बढ़िया बढ़िया रिंगटोन आपको मिल जापर देखते 1 2 3 4 ये अच्छी। तो 2 रे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स से पुणी थे आहरी नुआ नुआ रिंगटोन आसीज जहाँकि आपने यूट्यूब शुणिपारे फ्रेंड्स। ता सहित ये देखो ऊपर एक 3 लाइन रही फ्रेंड्स, ये रेड कलर 3 लाइन अच्छी। तो ये 3 लाइन ऊपर ही क्लिक करने। तो क्लिक कला फ्रेंड्स देखो ये कैटेगरी रखाई। तो ये कैटेगरी ऊपर ही क्लिक करने। क्लिक कला फ्रेंड्स देखो जहाँ अच्छी रिंगटोन डाउनलोड 2021 बॉलीवुड हिंदी लव रिंगटोन्स तमिल रिंगटोन्स फनी रिंगटोन्स रिमिक्स एनिमल बेबी इंस्ट्रुमेंटाल रिंगटोन सैमसंग तापर रिंगटोन डाउनलोड 2020 अच्छी। पंजाबी टिकटक बीजीएम गेम्स साउंड पॉप जहाँकि गिटार आईफोन मेसेज। तो ये बहुत सारा रिंगटोन अच्छी फ्रेंड्स आपंपाई। तो फ्रेंड्स एठार मुझे आपको किसी रिंगटोन्स देखा फ्रेंड्स, जेहेतु मुझे स्क्रीन रेकर्ड करुँच तो आपको शुणिपारे ना। तो इंस्ट्रुमेंटाल रिंगटोन जहाँकि फ्रेंड्स मोर बहुत पसंद। तो ये मुझे जहाँकि क्लिक कर। तो देखो तो इंस्ट्रुमेंटाल रिंगटोन फ्रेंड्स ये बढ़िया रिंगटोन जहाँकि आप फोन को यदि कहीं भी फोन करे तो आपको फोन एत सुंदर लगे आपण मैंने भी तार कल्पना ही करें। तो देखो फ्रेंड्स जहाँकि रिंगटोन को क्लिक करने। क्लिक कलापर जो गीत को आप चूज करवा चूज कर सारापर ये इंटरफेस ओपन हो साइड देखो प्ले बटन अच्छी। तो प्ले करेंगे आप गीत ऑटोमेटिक जहाँकि चलो। तो आपको सेट केमती करेंगे देखो तो ये एक डाउनलोड ऑप्शन अच्छी। तो ये डाउनलोड ऑप्शन पर ही क्लिक करने। तो देखो तो ये जहाँकि डाउनलोड हो ये देखो तले। तो ऑटोमेटिक ये डाउनलोड हो सारी आपंक फाइल रे। तो आप डायरेक्ट से फाइल रे ही सेटिंग करेंगे। सो फ्रेंड्स आप आगुरी जमी रिंगटोन सेटिंग करुले। सो फ्रेंड्स आई होप वीडियो आपको निहाती भाव भल लगी। तो वीडियो भल लगी लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलिए ना।